am Dr. Naushad, MBBS MD, and practicing as a general physician in Line Bazar, Purnia, Bihar. And today I am discussing a very interesting topic, that is the association of GERD and cough. तो इसमें जो है ना हम लोग देखेंगे कि क्या क्या सिम्टम्स हो सकता है GERD की वजह से जो अगर कफ हो रहा है। तो क्या होगा कि रात में कफ होगा, या फिर खाने के जो फ़ौरन बाद जो है कफ होने लगेगा, या फिर हम लेटे हुए हैं, खाना खा के लेटे हैं तो कफ हो रहा है। तो ये सब चीज़ें जो है मतलब GERD की तरफ जो है लेके जाता है कि जो कफ हो रहा है वो ईसोफ्लेक्स डिजीज की वजह से हो रहा है। और इसमें जो है जो चेस्ट एक्सरे है वो बिल्कुल क्लियर आएगा, है ना। और दीज आर द है ना सिम्टम्स यू फाइंड, है ना। लेकिन क्या होगा कि स्टमक जो है अपसेट होगा, मतलब खाने के बाद जो है, और फ्रीक्वेंट जो है बल्चिंग होगा, लगेगा पेट जो है मैंने पूरा अधिक सा हो रहा है, या फिर सांस लेने में भी जो है दिक्कत हो रही है। इस तरह का जो है मतलब हो, या कभी कोई लगेगा जैसे उल्टी जैसा लग रहा है, नौजिया हो रहा है ना। और कभी कभी जो है GERD नहीं रहता है, एक्चुअली दूसरे जो है उसके जैसा जो है रिजेंबल करने लगता है, उसके जैसा। इफ़ यू आर कफ एंड अदर सिम्टम persist for a long time, it is crucial to see a doctor for an accurate diagnosis। तो इसमें जो है डायग्नोसिस बनाने में थोड़ी दिक्कत होती है। लाइक निमोनिया जो है कि लंग का इन्फेक्शन है, और ये वेरी सीरियस इन्फेक्शन है, और विच काउजेज यानी कफिंग यानी चेस्ट पेन, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, है ना, मच लाइक सम GERD सिम्टम। ऐसा लगेगा कि ये किसकी वजह से हो रहा है ना, कि निमोनिया की वजह से हो रहा है कि GERD की वजह से, दोनों का सिम्टम जो है ऑलमोस्ट मिलता जुलता रहता है ना। और दूसरा एक कंडीशन है जो ब्रोंकाइटिस, है ना, जिसमें कि इन्फ्लेमेशन ऑफ द रेस्पिरेटरी एयरवेज का इन्फ्लेमेशन हो जाता है ना, विच आल्सो कॉजेज कफिंग एंड चेस्ट डिस्कम्फर्ट, है ना। तो ये भी कंडीशन जो है बच्चों में भी होता है ना, कि GERD जो बच्चों में भी हो सकता है, वहाँ भी जो है यही सिम्टम्स रहेगा कि एसिड रिफ्लक्स होगा। और लाइक बच्चों में भी जो छोटे बच्चे हैं, इन्फेंट हैं, इट इज़ कॉमन फॉर इन्फेंट्स टू एक्सपीरियंस सम एसिड रिफ्लक्स लाइक स्पीटिंग, कि जैसे बार बार जो है थूक फेंक रहा है, या मुंह में पानी आ रहा है, या उसको जो है उल्टी करने के जैसा मन करेगा, है ना। So if they continue to have frequent acid reflux symptoms after the age of 1 year, they might be diagnosed with GERD। अगर 1 साल तक जो है यही चीज़ होता रहा तो आप उसको जो है गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज बोल सकते हैं, है ना। और तो कब जो है जाना चाहिए, ये सारा चीज़ अगर आपको हो रहा है बार बार, तो हेल्थ केयर जो है उसको डॉक्टर के पास कब आपको जाना चाहिए, है ना। सो when you experience heartburn 2 or more times a week, यानी हफ्ते में 2 से 3 बार जो है आपको हार्टबर्न की शिकायत हो रहा है, और हार्टबर्न का जो है दवाई भी लिए, है ना, ऐसी गैप वोल्टेज का OTC ओवर द काउंटर जो मेडिसिन अवेलेबल था वो भी लिए, है ना, लेकिन उससे जो है कोई इम्प्रूवमेंट नहीं हुआ। दूसरा जो है अफेक्टिंग योर स्लीप, मतलब कि आपको जो है रात में बार बार जो है खांसी हो रहा है, जो नींद आपका डिस्टर्ब हो रहा है ना, तब जो है डॉक्टर से जो है कांटेक्ट करना चाहिए, उसको कंसल्ट करना चाहिए, है ना। और आपका जो है कि वेट भी जो है लॉस हो रहा है, वेट भी घटता जा रहा है, भूख भी कम होता जा रहा है ना। सो यू हैव ट्रबल स्वैलोइंग, एक्सपीरियंस पेन व्हेन स्वैलोइंग, यानी खाने पीने में भी आपको दिक्कत हो रहा है। तो ऐसे कंडीशन में जो है आपको जो है डॉक्टर से, जो हेल्थ प्रोवाइडर है उससे जो है कॉन्टेक्ट करना चाहिए। जो हार्टबर्न इज अकम्पनीड बाई नोजिया, वोमिटिंग, है ना, आल्सो वीजिंग, सांस लेने में भी दिक्कत होने लगा, तो आपको जाना ही जाना चाहिए डॉक्टर के पास, जो जाना चाहिए, या हेल्थ केयर जो प्रोवाइडर हैं उससे जो है आपको कांटेक्ट करना चाहिए। तो फिर जो है वो डायग्नोसिस इसका जो रिलेटेड, अगर GERD से रिलेटेड अगर दिक्कत है तो उसका जो है अच्छी तरह से डायग्नोसिस होनी चाहिए। लाइक एट योर सिम्टम्स, मेडिकल हिस्ट्री, sometimes specific test if you have classic GERD, sometimes like heartburn, regurgitation along with your cough. So it is easier for your doctor to suspect GERD as the cause, है ना। अगर ये सारे सिम्टम्स रहेगा तो डॉक्टर को जो है एक डायग्नोसिस बनाने में आसानी होगी, है ना। तो उसको अच्छी तरह से बताना है, सारा जो हिस्ट्री है सब अच्छी तरह से बताना है। और फिर और सारे टेस्ट हैं कि
जो 24 आवर का पीएच है वो सब भी जो है रिकॉर्ड करना है कि किस तरह से वेरी कर रहा है। फिर फाइनली जो है आफ्टर डायग्नोसिस बन जाता है कि हाँ इस आदमी को GERD ही है, तब जो है उसका ट्रीटमेंट का जो है एडवाइस लेंगे, है ना। तो इसमें जो है जो मतलब इम्पोर्टेंट मेडिसिन है ना, जो यूज़ होता है वो है एंटासिड्स, है ना। ये ओवर द काउंटर जो है अवेलेबल होता है, और जो स्टमक में एसिड है उसको न्यूट्रलाइज कर देता है, जिससे आपको जो है ये सब जो है दिक्कत कम होने लगेगा। दूसरा है H2 रिसेप्टर ब्लॉकर्स रिड्यूस द प्रोडक्शन ऑफ स्टमक एसिड, जो एसिड का जो सेक्रेशन ही कम कर देता है, बनना ही बंद कर देता है या कम कर देता है। और भी है ओवर द काउंटर ड्रग्स लाइक प्रोटोन पंप इनहिबिटर, PPI है जो मोस्ट कॉमनली जो यूज़ होता है सब में। और फिर उसके अलावा है कि लाइफस्टाइल चेंज आपको करना है, मतलब कि जिससे आपको ये सब दिक्कत होने लगता है, जो चीज़ खाने के बाद जो इस तरह की दिक्कत आपको ज़्यादा होने लगता है वो उसको जो अवॉइड करना है, उसको कम से कम यूज़ करना है ना। और हेल्दी वेट जो है आपको जैसे लाइक GERD इज़ मोर कॉमन इन इंडिविजुअल्स हु आर ओवरवेट, है ना। ये जैसे जिसका ओवरवेट होता है तो ऐसे लोगों में ये सब दिक्कत जो है ज़्यादा होने का चांस रहता है ना। तो उस केस में क्या है कि आपको जो है वेट पे ध्यान देना है, वेट को कम करना है। या अगर आप बीड़ी पी रहे हैं, स्मोकिंग करते हैं, तो वो सबको जो है अवॉइड करना है, वो सब आपको छोड़ देना है ना। और फिर है कि कुछ जो लाइफस्टाइल है सोने का सब है कि आपका जो है हेड जो है थोड़ा एलिवेट रहे जब आप सोने जाएं, है ना। ऐसा ना हो कि मतलब हेड जो है नीचे है और बाकी से ऊपर है, तो वो जो है एग्रेवेट करेगा, है ना। सो यू शुड हैव सम आइडिया, इट स्लोली, है ना। खाने वाने जो है मतलब अच्छी तरह से चबा के खाना है ना। और सोने से जो है ये नहीं खाए और जाके सो गए, कम से कम 2-3 घंटे के बाद जाके आपको सोना है ना। और कपड़े भी जो है, कपड़े भी पहनने का भी देखना है कि बहुत टाइट कपड़ा आप ना पहने, है ना। इससे भी आपको अवॉइड करना है, इसका भी ध्यान रखना है ना। और जैसे कुछ फूड है जो ये सबको ट्रिगर करता है, तो उससे जो है आपको बचना है या उसका कम से कम यूज़ करना है। जैसे लाइक मैंने ये फूड है जैसे अल्कोहल है ना, गार्लिक वगैरह है, ये सब जो है आपको कम से कम खाना है। एंड पे अटेंशन टू विच फूड्स ट्रिगर योर सिम्टम्स एंड ट्राई टू अवॉइड देम, उसको जो है आप कोशिश करिए कि छोड़ दीजिए, अवॉइड कर दीजिए। और जो एक्सट्रीम केस होता है जिसमें कि ये सारा जो है एंटासिड वगैरह सब यूज़ करके, मेडिकेशन यूज़ करके भी उसको आसानी नहीं है ना, उसका जो दिक्कत है वो हो ही रहा है, तब जो है लास्ट में जो है एक ऑप्शन होता है सर्जरी का, कि उसका जो है सर्जिकल रिपेयर किया जाता है कि जहाँ से जो रिफ्लक्स ना हो उसको जो है कम से कम किया जाए। उसी तरह से एक जो है एक केस का स्टडी हुआ है जिसको मैंने गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज और कफ था। तो वो जो 42 ईयर्स का एक ओल्ड वुमेन है, क्लिनिक में आती है और कंप्लेन करती है कि हमको जो है ना मैंने कि लगातार कफ होता है, जब होता है तो मैंने रुकता ही नहीं है, और ये आज से नहीं कम से कम 2-3 महीने से हो रहा है ना। और वो बता रही है कि रात में जो है ज़्यादा हो जाता है ना, और सोने में भी हमको दिक्कत होने लगता है ना। और हम जो है बहुत सारा चीज़ जो है यानी कि इसको इससे बचने के लिए या इसको कम करने के लिए हम जो है बहुत सारा मेडिसिन वगैरह भी यूज कर चुके, इनहेलर भी ले चुके हैं, है ना। लेकिन फिर भी हमको जो है ना मैंने कि रिलीफ नहीं हुआ, है ना। तो ये सब दिक्कत हम फिर हम यहाँ आए हैं, है ना। अरे फिर है ना बोल रहे हैं कि और गले में जलन यहाँ से सीने से उठता लग रहा है, ऊपर की तरफ आ है, और खट्टा जैसा डकार आता है, खट्टा जैसा टेस्ट लगता है, मुंह का भी टेस्ट मेरा खराब हो गया है ना। तो ये जो है ये सारे दिक्कत जो है वो मैंने बताती है कि सोते हैं तो और ज़्यादा हो जाता है ना। सो ये कंडीशन कॉल ये जो है एकदम टिपिकल सिम्टम है किसका, GERD का। यानी जो वुमेन जो कंप्लेन बताई है GERD का जो टिपिकल सिम्टम्स है, जो कि इरिटेट करता है और मैंने कि खांसी होने लगता है, समटाइम्स इवन रीचिंग द थ्रोट, गले में भी पहुंच जाता है ये, है ना। सो एसिड फ्रॉम द स्टमक बेस्ड ऑन पेशेंट्स एंड सिम्टम्स एंड हिस्ट्री, जो प्रैक्टिशनर है वो यही मैंने उसका डायग्नोसिस बनता है और सस्पेक्ट करता है कि इसको जो है GERD ही है ना, गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज है। और उसको एडवाइज किया जाता है कि आप जो है जो एसिड कम करने वाला जो दवाई है वो सब लीजिए, और खाली पेट में लीजिए, बिफोर ब्रेकफास्ट लीजिए, है ना। ये सब जो है एडवाइस उसको दिया जाता है। और स्पाइसी जो फूड है, ऑयली फूड है, उससे बचिए, है ना।
और स्ट्रेस भी है, जो स्ट्रेस भी इसमें जो है ट्रिगर करता है, तो उससे बचिए। ये सब सारा चीज़ जो है एडवाइज किया जाता है। तो क्रोनिक कफ दैट लास्ट फॉर मोर देन 8 वीक्स कैन बी लिंक टू GERD। यानी कोई भी कफ जो है अगर मैंने 8 हफ्ते से ज़्यादा अगर होने लगे तो उसको जो है GERD में मतलब बोला जाता है कि GERD जरूर होगा इसको। सो ये आर द बेसिक थीम्स है ना, मैसेज about the mentioned topic. Okay, thank you. आप अपने हिसाब से चला तो जो GERD जो है ये बहुत ही कॉमन मतलब प्रॉब्लम है, और स्पेशली जो है ये नॉर्थ बिहार के रीजन में स्पेशली जो ये मैंने बहुत कॉमन है, क्योंकि यहाँ का जो एक तो है कि पानी जो है ना, पानी मैंने कुछ है ऐसा कि इस एरिया में जो है ये बहुत कॉमन है। दूसरा क्या है कि जो फूड हैबिट है यहाँ पे लोग जो है स्पाइसी फूड जो है यूजुअली ज़्यादा मैंने यूज़ करते हैं। जैसे मान लीजिए कि अगर कोई सब्जी ही बना है तो मैंने उसमें मिर्च उसको डालना ही नहीं बल्कि उसका जो क्वांटिटी है वो जो होना चाहिए उससे ज़्यादा ही रहता है। तो अगर वो कम डालेंगे तो उसको टेस्ट ही नहीं आएगा। तो ये सब मैंने मिला के जो है कुल मिला के जो है इस एरिया में इस तरह का दिक्कत बहुत है। जो मोस्ट कॉमन कॉज है स्पाइसी फूड, ये लोग स्पाइसी फूड का बहुत यूज़ करते हैं, तो जिसकी वजह से ये जो एसिडिटी का प्रॉब्लम है वो बहुत ही कॉमन है ना। मैंने हमको ऐसा लग रहा है कि जितना भी पेशेंट हम देखते हैं उसमें से जो है ना 80% पेशेंट जो है यही कंप्लेन करता है कि है ना हमको जो है गले में जलन होता है और खाना खाते हैं तो ज़्यादा हो जाता है, कभी कभी जो है उल्टी जैसा होने लगता है, और कोई भी जैसे दिक्कत नहीं है तब भी जो है ना हमको इस तरह का होता है, और रात में जैसे ज़्यादा होने लगता है। तो ये सारा जो फीचर वो बता रहा है, तो ये सब के सब जो फीचर है ना ये मतलब GERD की तरफ ही जाता है। तो उसका जो है मोस्ट कॉमन काउज है क्या कि स्पाइसी फूड जो है लवर हैं, जो बहुत स्पाइसी फूड यूज़ करते हैं, जिसके वजह से ये मतलब प्रॉब्लम ना नॉर्थ बिहार में स्पेशली हमारे जो रीजन है इसमें बहुत कॉमन है। तो उसके लिए क्या है कि उसको हम लोग मैंने एडवाइस करते हैं, है ना, उसके जो प्रॉब्लम सुनते हैं, है ना, फिर एडवाइस करते हैं कि आप इसके ज़िम्मेदार आप खुद हैं, है ना, और आप ही इसको क्रिएट कर रही है। जो बीमारी आपको लगा है जिससे परेशान है उसके ज़िम्मेदार आप हैं, है ना। तो फिर हम लोग मतलब उसको ये सारी चीज़ें जो है अवॉइड करने का सबसे पहले तो जो स्पाइसी फूड है उसको खुद नहीं समझ में आता है, अवेयरनेस नहीं है, मैंने अगर मान लीजिए लैक ऑफ एजुकेशन है तो उसको खुद नहीं समझ में आ रहा है कि क्यों हो रहा है, उसको ये नहीं पता है कि स्पाइसी फूड से होता है। तो ये मैंने इसमें क्या होता है कि वो न लेके आता है कि हमको कफ हो रहा है, खांसी होता है, रात में जो है ना बार बार खांसी हो जाता है, उठ के बैठ जाते हैं। तो उसको ये नहीं समझ, वो यही सोचता है कि हमको ना कि फेफड़ा में कोई दिक्कत हो गया है, लंग्स में कोई दिक्कत हो गया है ना। लेकिन उसको ये नहीं पता है कि और भी जो हम कुछ कर रहे हैं, जो हमारा जो लाइफ स्टाइल है, जो खाने का हैबिट है, उससे एक बीमारी होती है जो मैंने ये बीमारी भी जो है कफ को जो ट्रिगर कर सकता है। ये चीज़ उसको पता है नहीं, वो तो सोच रहा है क्या है कि हमको तो लंग्स में दिक्कत है। तो पेशेंट जब हमारे पास आता है तो उसका सारा चीज़ हम लोग कंप्लेन सुनते हैं, तो उसमें हमको यही लग रहा है कि वो मैंने बताएगा कि स्पाइसी फूड है, खाते हैं हम लोग, यूज़ करते हैं, है ना, मिर्च मसाला ज़्यादा खाते हैं, और ये कफ जो है रात में हमको ज़्यादा होता है, खाना खाने के बाद इमीडिएट जो है ज़्यादा होने लगता है। और तो ये सारा जो सिम्टम्स है जो पेशेंट बता रहा है कि मैंने जिस खाने के साथ और रात में कफ, ये सब के सब जो है GERD इंड्यूस्ड कफ होता है। क्योंकि उसका जैसे हम लोग टेस्ट करवाते हैं, चेस्ट एक्सरे करवाते हैं, ब्लड का एग्जामिनेशन कराते हैं, तो इन्फेक्शन का कहीं कुछ नहीं मिलता है। चेस्ट एक्सरे जो बिल्कुल क्लियर है, सब चीज़ है, तो ये मैंने क्या चीज़ है ये, यानी कि दिस कफ है ना, क्रोनिक कफ, ये एसोसिएटेड विद GERD। उसको जो GERD यानी कि गैस्ट्रोइसोफेजिक रिफ्लक्स डिजीज के अलावा और कुछ है ही नहीं, है ना, जिसके वजह से जो मैंने कफ को ट्रिगर करता है और उसको लगता है कि जो है हम खांसी मैंने लंग्स में मेरा दिक्कत है इसलिए हो रहा है।
तो उसको बोलते हैं कि भाई, और वो बोलते नहीं है, बहुत सारे पेशेंट को हम जो है ये सब उसका डायग्नोसिस करके एंटासिड वगैरह यूज़ करते हैं, और जो लाइफ स्टाइल मोडिफिकेशन है वो सारा चीज़ जो है करके भेजते हैं। फिर वो जब रिव्यू में आता है 1 हफ्ते के बाद, तो बोल रहा है कि नहीं डॉक्टर साहब, आप जो है अब हमको जो है वो कफ नहीं हो रहा है ना, कफ जो है बिल्कुल अब जो है नहीं हो रहा है। हालांकि उसको हम कोई एंटीबायोटिक भी नहीं देते हैं, और मैंने रेस्पिरेटरी डिजीज से रिलेटेड कुछ भी मेडिसिन नहीं देते हैं, सिर्फ उसको जो है हम देते हैं क्या, एंटासिड देते हैं। मैंने GERD से रिलेटेड जो भी मेडिकेशन हैं और उससे जो बचने का जो लाइफ स्टाइल का मोडिफिकेशन है वही सब बता के भेजते हैं। तो 1 हफ्ते के बाद वो आ बोल रहा है कि नहीं डॉक्टर साहब हम बिल्कुल ठीक है। तो ये जो है ये कफ जो था उसको यानी GERD एसोसिएटेड था, न कि रेस्पिरेटरी डिजीज की वजह से था। तो यही हमारा जो संदेश है अपने जो पेशेंट हैं या जो नॉर्मल पीपल है उसके लिए ये संदेश है कि वो जो स्पाइसी फूड से बचे। स्पाइसी फूड खाने से GERD होता है, GERD की वजह से उसको जो है अदर डिजीज होने लगता है जो एसोसिएटेड लाइक कफ है, ये सब जो है इंड्यूस करता है ना। तो इससे जो है बचें।